गांव का आंगन था। धूप खिली हुई थी। एक छोटा कुत्ता वहां खेल रहा था। तभी पास से एक मुर्गी का बच्चा भटक कर आया। कुत्ता उसे देखकर भौंका। बच्चा डर कर चूं चूं करने लगा, लेकिन कुत्ता ने प्यार से अपनी पूंछ हिलाई। बच्चा धीरे धीरे पास आया। दोनों साथ में खेलने लगे। कुत्ता दौड़ता, बच्चा उसके पीछे भागता। सब लोग देखकर मुस्कुराने लगे। आखिर में कुत्ता बच्चे को उसकी माँ मुर्गी के पास ले गया और दोनों की दोस्ती की प्यारी याद सबके दिल में रह गई।